अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हो सब दोस्त? खैरियत से हो? अल्हम्दुलिल्लाह। आज आपको एक नंबर क्वालिटी में प्योर गुलाबी राजनपुरी बकरियां भी दिखा रहा हूं और ये टाइगर भी दिखा रहा हूं। अल्हम्दुलिल्लाह फोर सेल है। ये मेरे पास खड़ी हुई हैं सजावल गोट फार्म की, अपने फार्म पे खड़ी हुई हैं। अल्हम्दुलिल्लाह सारी बकरियां क्रॉस हो गई हैं, कुछ बाकी भी हैं। अल्हम्दुलिल्लाह ये आपके सामने दुम हिला रही है और अभी क्रॉस होगी। 2 माह के बाद ये 60,000 की सेल होगी इंशाल्लाह ताला। जो भी दोस्त इंटरेस्टेड और रब्ता करें, कार्गो करवाएं पूरे पाकिस्तान में, और पूरे पाकिस्तान में कार्गो सर्विस भी है। ये ब्रीडर भी आपके सामने खड़ा हुआ है और ये क्वालिटी वाली बकरियां प्योर गुलाबी राजनपुरी ये भी आपके सामने खड़ी हुई हैं। और ये कुल टोटल 50 से 60 दाना अल्हम्दुलिल्लाह मेरे पास हो चुके हैं। जो उस दिन वीडियो लगाई तो उसमें मैंने सेल कर दिए कुछ दाने जो छोटे छोटे थे, उनमें भाई एक आया तो दोस्त उसने चुन के ले लिया अल्हम्दुलिल्लाह। और ये आपके सामने आप बाकी है लाड, मुकम्मल लाड देखें और ब्रीडर चेक करें, बहुत ही प्यारी चीज़ें हैं अल्हम्दुलिल्लाह। ये आप ब्रीडर से आप जो है ना इससे देख सकते हैं कि ब्रीडर कितनी अच्छा है और इसकी नस्ल कितनी अच्छी होगी। मेन वजह ये होती है अल्हम्दुलिल्लाह। ये देख रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत ही प्यारी चीज़ है, खूबसूरत क्वालिटी में है, प्योर झालर वाला डबल हड्डी में बकरा माशाल्लाह से। इस बकरी को भी क्रॉस करवा लेंगे अल्हम्दुलिल्लाह। और जो अभी रेट दूंगा वो आपको रेट है 25,000 के पुट्ठे में सारा माल जो भी खड़ा हुआ अल्हम्दुलिल्लाह ये आपको मिल जाएगा। फुल बड़े साइज़ में बकरी है अल्हम्दुलिल्लाह, इसमें छोटे साइज़ में कम है। और ये बड़ा ब्रीडर भी आपको साथ मिल जाएगा इंशाल्लाह, ये भी आप ले लें हमारे से। आ जाए फार्म पे। आज 11 तारीख है और 6वां महीना है 2020 की। न्यू वीडियो मोहम्मद सजावल गोट फार्म डेरा गाजी खान। मेरा कॉल नंबर है 0316 74 78 083। इस नंबर पर रब्ता करके आप हमारे फार्म पे विज़िट कर लें। ये आपके सामने अल्हम्दुलिल्लाह बेहतरीन प्राइस में। ये देखें ना, इसमें 40 हज़ार वाली बकरी खड़ी हुई है अल्हम्दुलिल्लाह, हम फिर भी लाड में दे रहे हैं। अगर हमारे फार्म पे आना चाहते हैं, आपको 10 20 30 जितनी जानवर ज़रूरत है तो भी आप ले सकते हैं, कोई मसला नहीं है। ये आपके सामने लाड चेक कर लें, बहुत ही प्यारा लाड है और खूबसूरत क्वालिटी में एक से बढ़ के एक बकरियाँ अल्हम्दुलिल्लाह मौजूद है हमारे फार्म पे। ये पहले ब्रीडर चेक कर लें, आप क्वालिटी और खूबसूरती चेक करें बकरे की माशाल्लाह। डबल हड्डी में बकरा है, इस तरह की प्योर नस्ल में बच्चे देंगे इंशाल्लाह। खूबसूरती देखें अल्हम्दुलिल्लाह, एक से बढ़ के एक जानवर अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास मौजूद है। ये पूरे पाकिस्तान में कार्गो सर्विस भी है, आप हमारे फार्म पे आ जाएं और अपनी मर्ज़ी से चुन चुन के भी ले सकते हैं इंशाल्लाह। 25 का रेट दिया अल्हम्दुलिल्लाह, बेहतरीन प्योर चीज़ें गुलाबी में है। और अगर मंडी में आप चेक करना चाहते हैं तो मंडी भी चेक कर सकते हैं, इतने रेट में आपको कोई नहीं देगा इंशाल्लाह। सारी अक्सर क्रॉस हो चुकी हैं अल्हम्दुलिल्लाह, चांद बाकी हैं वो भी क्रॉस हो जाएंगी इंशाल्लाह। ब्रीडर साथ छोड़ा हुआ, अभी एक दो बकरियाँ क्रॉस हो रही हैं, वो भी आपके सामने क्रॉस करवा लेते हैं। इसको छोड़ दिया ब्रीडर को, कान पकड़ जा बकरी था। ये आपके सामने अल्हम्दुलिल्लाह ये बकरी क्रॉस हो रही है, अभी इसको क्रॉस करवाएंगे। और अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ही प्यारी चीज़ें गुलाबी में है सारी बकरियां और प्योर नुकरा ब्रीडर आपके सामने। झालर और लंबाई और खूबसूरती चेक करें आप बकरे की, ये चीज़ें होती हैं हमारे पास अल्हम्दुलिल्लाह। आप चेक करें, जो भी बकरी क्रॉस होगी वो अल्हम्दुलिल्लाह सामने आ जाएगी बकरे के। ये देखें जी माशाल्लाह, हीरा बकरा है जी माशाल्लाह, टाइगर बकरा अल्हम्दुलिल्लाह लेके आए हैं न्यू वीडियो में। और बहुत ही प्यारा बकरा खूबसूरती में माशाल्लाह एक नंबर। झालर देखे बकरे की क्वालिटी चेक करें पहले आप माशाल्लाह, ये चीज़ होती है हमारे पास अल्हम्दुलिल्लाह। नायाब हीरा है और ये क्रॉस भी हो गया बकरी माशाल्लाह जी। बकरा देखें और इसी तरह अल्हम्दुलिल्लाह 25 में आपको ऐसे समझे कि क्रॉस हुई बकरी मैं आपको दे रहा हूँ। और 3 महीने तक आप इसको अच्छी खुराक दें, एक बकरी अल्हम्दुलिल्लाह 50,000 से 60,000 की सेल होगी। ये आप देख रहे हैं गुलाबी में सारी बकरियाँ और बकरा भी आपको मिल जाएगा इंशाल्लाह। ये पूरा स्टॉक उठा रहे हैं, 30 चाहिए 20 चाहिए बकरियाँ आप चुन चुन के ले सकते हैं, कोई मसला नहीं है। आप फार्म पे आ जाएं इंशाल्लाह और अपनी मर्ज़ी से चुन चुन के ख़रीदारी करें। पूरे लाड का सौदा अल्हम्दुलिल्लाह आपके साथ होगा इंशाल्लाह। आप आ जाएं फार्म पे, न्यू वीडियो है अल्हम्दुलिल्लाह, कल परसों हमारे फार्म पे आप आ जाएं और अपनी मर्ज़ी से चुन चुन के ख़रीदारी करें, कोई मसला नहीं है। चीज़ें देखें, बिल्कुल गुलाबी झालर वाला ब्रीडर है और इस तरह का ब्रीडर एक आ जाए अल्हम्दुलिल्लाह बकरियों के साथ तो अल्हम्दुलिल्लाह 2-3 माह के बाद बच्चे भी एक नंबर क्वालिटी में होंगे और बकरियों का भी रेट बढ़ जाएगा इंशाल्लाह। आओ यार कल ले आओ, इनका रेट अल्हम्दुलिल्लाह दुगना चुगना हो जाएगा। 3-4 माह के बाद अच्छी खिदमत हो जाए ना, बकरियों की देखभाल अच्छी करें और ख़र्चा भी बहुत कम होता है इनका। खुराक क्या देनी है, खाल दे दें आप इनको, चौकर दे दें, भौंसा दे दें अल्हम्दुलिल्लाह। और इस खुराक से ये बकरियाँ पलती हैं माशाल्लाह। ये आपके सामने पूरा स्टॉक चेक कर लें और बकरा भी आपके सामने माशाल्लाह। आप आ जाएँ फार्म पे और अपनी मर्ज़ी से पसंद करके ख़रीदारी करें। मेहमान भी आए हुए हैं, आप आए ना सामने दोनों भाई। अस्सलाम वालेकुम भाईजान, कहाँ से हैं आप लोग? कोहाड़ कौन सी जगह से हैं? आगे थोड़ा सामने होना, कौन सी जगह है वो? राइसान राजस्थानी है।
अच्छा, जो भी दोस्त आना चाहता है अपनी पश्तों में बताएं उनको। जानवर भी आपने देखे कितनी तादाद में आपके सामने मौजूद है, उनको थोड़ा पश्तों में बताएं ना। पश्तो में बताएं हाँ जी। जी का शोकम रजो दलता दा देर दियोसरा देर मेहमान आवाज खाला के दियोसरा हर किस्म ता जानवर में देगी दा चिछोना छाता पकारी का ना दा बकरे बकरी दा तोड़ मिलेगी दियोसरा सब मुनासिब रेट के और दा देर खिदमतम की दा मेहमान आवाजी के देर लका मख की और गने अलावा रेटिम देर मुनासिब रेट था और चाहता से पकारी का हर रेट के देता छः मिलेगी और बाकी से चौकम रसो दलता रतलेश। शुक्रिया भाईजान।